दोस्तों आज हमारे पास है जीप रेंगलर स्पोर्ट गाड़ी है। इसमें मसला क्या हुआ कि रास्ते में अचानक गाड़ी बंद हो गई। अभी क्रैंक हो रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो स्कैनर के बगैर कैसे हम इसको चेक करेंगे? स्कैनर के बगैर तो स्कैनर के बगैर गाड़ी को हम कैसे चेक करते हैं? गाड़ी को जब क्रैंक करते हैं तो चेक इंजन लाइट भी आता है और क्रैंक करने के टाइम इसका जो आरपीएम है ये ऊपर जाता है। तो इसका मतलब है कि इसका क्रैंक सेंसर बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो मैन्युअली तरीके से सबसे पहले इसको चेक करेंगे, स्पार्क, फ्यूल और उसके बाद फ्यूज़ चेक करेंगे सारे, और उसका फिर रीज़न चेक करेंगे कि क्यों ऐसा हुआ। सबसे पहले हम चेक करते हैं। अगर आपके पास स्कैनर नहीं है तो आप सिंपली कैसे गाड़ी को डायग्नोस कर सकते हैं। तो स्कैनर में भी सब टाइम फॉल्ट नहीं निकलता है, आपको मैन्युअली तरीके से भी चेक करना पड़ता है। तो यहाँ पे मैंने इसमें स्पार्क प्लग लगा लिया है। तो क्रैंक करने के टाइम कोई स्पार्क नहीं आ रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं, कोई स्पार्क नहीं आ रहा। तो नेक्स्ट स्टेप होगा फ्यूज़ चेक करने का। फ्यूज़ भी सही है तो उसके बाद हम चेक करेंगे फ्यूल। स्टेप बाय स्टेप इसको चेक करते हैं। तभी चेक करते हैं फ्यूज़। इसके फ्यूज़ को कैसा डायग्नोस किया जाता है, ये जीप के फ्यूज़ को कैसे हम मालूम कर सकते हैं कि ये फ्यूज़ किस चीज़ के लिए है। सेकेंड स्टेप में हम फ्यूज़ देखते हैं। यहाँ पे भी फ्यूज़ है और कुछ फ्यूज़ ग्लो बॉक्स के अंदर भी है। तो सबसे पहले हम एक यहाँ पे एक फ्यूज़ ख़राब है, इसका फ्यूज़ शॉर्ट हो गया है। फ्यूज़ हो गया है 25 एम्पेयर का। तो सबसे पहले इसको निकालते हैं और देखते हैं कि ये किस चीज़ का फ्यूज़ है। हमने इसको निकाला है, फ्यूज़ मेरे शॉर्ट हो गया है। उसके बाद चेक करेंगे गाड़ी को, अगर स्टार्ट हो गया तो फ्यूज़ चेंज करना इतना बड़ी बात नहीं। सबसे पहले इसका फॉल्ट ट्रेस करना होता है कि ये क्यों फ्यूज़ उड़ गया। कभी भी गाड़ी का अंदर फ्यूज़ उड़ जाता है तो आपने ढूंढना है कि ये फ्यूज़ उड़ा क्यों, इसका रीज़न तलाश करना है। इसका रीज़न तलाश करना है कि ये फ्यूज़ उड़ा क्यों है। तो फ्यूज़ हमने दूसरा लगाया, कोई शॉर्ट सर्किट हो सकता है इसमें। तो जीप में जो कॉमन शॉर्ट सर्किट होता है वहाँ पे मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। गाड़ी तो स्टार्ट है लेकिन इसका ये फ्यूज़ देखते हैं कि ये किस चीज़ के लिए है। रिले के साथ में 25 एम्पेयर का फ्यूज़ है। आपने इसको चेक कैसे करना है, अपने सिंपली इसको उल्टा करना है कवर को। जैसे ही कवर लगते उसके हिसाब से आपने इसको बस सिर्फ उल्टा ही करना है। तो यहाँ पे ये जो फ्यूज़ है ये M
ये फ्यूज़ हमने यहाँ पे सर्च किया, ये ASD का है। ASD वायरिंग डायग्राम इंजन परफॉर्मेंस में जब आप चेक करेंगे ASD रिले से ये